بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يختص برحمته من يشاء صدق الله مولانا العظيم قرآن کریم کی بڑی ہی پاکیزہ روحانی محفل میں شریک گودرا شہر کے ارباب علم و کمال اور نیک جذبات کے حامل میرے دینی اور ایمانی بھائیوں اور بزرگوں ہم اپنی قسمت پہ جتنا ناز کریں کم ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مدت بعد پھر ہمیں اور آپ کو قرآن کریم کے عنوان سے اپنے اس گھر میں جمع ہونے کی توفیق سے نوازا ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم اس کو اپنی قسمت خیال کرتے ہیں اور بارگاہ خداوندی میں اس مجلس کی برکت سے یہ بھیک مانگتے ہیں کہ اللہ تعالی اس طرح کی مجالس اور اس کی شرکت کو ہمارے اور سب ہی کے لیے ذریعہ نجات اور ذخیرہ آخرت ثابت فرما کیا عمدہ مجلس تھی میں اپنے دل کی تمام تر گہرائیوں سے سب سے پہلے ہمارے ان بھائیوں کو جنہوں نے بڑے نیک جذبات سے بڑی محنت سے کئی دن کی فکروں سے اور عرق ریزی سے ایسی خوبصورت مجلس کا انعقاد فرمایا اس کے لیے بہترین انتظامات کی حتی الوسع کوشش فرمائی اللہ تعالیٰ ان ساری محنتوں کو آپ کے میزان عمل میں فرمائے اسی طرح بڑے ہی مبارکباد کے قابل ہیں ہمارے وہ جوان جو اپنی خوبصورت آوازوں میں بہترین جاذب تڑپڑنے والے لہجوں میں اللہ کے کلام کو اس انداز سے تلاوت کر رہے تھے کہ سحری نہیں ہو رہی تھی اللہ تعالیٰ ان جوانوں کو نظر بس سے محفوظ فرمائے حقیقت واقعہ یہ ہے کہ یہ حاملین قرآن یہی وہ طبقہ ہے جن کے باب میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہم ہی میں رہتے ہیں وہ لوگ جن کے سبب ہم ہی میں رہتے ہیں ہم ہی میں رہتے ہیں وہ لوگ جن کے سبب زمین بلند ہوئی آسمان کے ہوتے ہوئے زمین بلند ہوئی آسمان کے ہوتے ہوئے الحمدللہ یہاں نیک مجمع موجود ہے آپ نے اپنے حضرات علماء کرام سے بارہا سنا ہوگا کہ جب کوئی حامل قرآن اس دنیا سے چل بستا ہے تو فرشتے اس کے استقبال سے آسمان سے نیچے آ جایا کرتے ہیں زمین بلند ہوئی آسمان کے ہوتے ہوئے آسمان ان کا استقبال کرتا ہے بہرحال ہم ان جوانوں کی خدمت میں بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں ان کے لئے دعا کرتے ہیں میرے بھائیو یہ کوئی وقت گزاری کی مجلس نہیں ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم اپنی روح کو تازگی بخش رہے تھے
और रूह तरक्की कर रही थी उसका हर कोई एहसास कर रहा था। ये साथ किसके हिस्से में आया करती है? हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, उनके बाब में किताबों में ये मौजूद है कि आपके यहाँ मामूल ये था कि जब दस्तरखान लगता था तो पहले किसी हसनुस सौत कारी की तिलावत हुआ करती थी। जो अस्हाब मारिफत हैं, जो रूहानियत के लोग हैं, वो लोग हैं जो अपनी अरवाह की पाकिजगी का जबरदस्त इल्तिजाम और एहतमाम फरमाते हैं और उसके लिए तन मन की बाजी लगा देते हैं और जिसको अपना ओढ़ना बिछोना बना लेते हैं, अपनी जिंदगी का मकसद आयन जिसको करार देते हैं, ऐसे लोग इस तरह की मजालिस को और इस तरह की किरातों के सुनने को ये समझते, बल्कि अजीब बात है, बाज मरतबा ऐसा हुआ कि कारी जब किसी खास अंदाज में अल्लाह के कलाम को तिलावत किया तो हजरत पर उसका ऐसा असर हुआ कि फिर दरख्वास्त फरमाई, फिर सैरी नहीं हुई, फिर दरख्वास्त फरमाई, हत्ता के खाने का वक्त निकलने गया और खाने की नौबत नहीं आई, दस्तखान ऐसा ही पड़ा रहा। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला फरमाते थे, लौ तहुरत कुलूबुकुम, अगर कुलूब में पाकिजगी होती है तो कुरान से कभी सैरी नहीं होती, माशाअल्लाह बिल कुरान, अगर कुरान, अगर कुलूब में पाकिजगी होती है, पाकिजगी का शौक होता है, अरवाह को तरक्की बख्शने का दाया और जज्बा होता है तो ऐसी मजलिस को सारे लोग अपने लिए सआदत ख्याल करते हैं। बल्कि मजीद सुनिए, हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के यहां जब उन्हें पता चलता था कि कोई कारी किसी जगह आज आने वाले हैं और उनकी किरात वहां होने वाली है तो हजरत बनफसे नफीस वहां तशरीफ ले जाते थे और कारी से किरात को सुनकर अपनी रूह को ताजगी बख्शते और फरमाते कि जी चाहता है कि कारी के मुंह को मोतियों से भर दो, मोतियों से भर दो। मेरे भाइयों, अजीब व गरीब नेमत है और ये कोई नई बातें नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत को कुरान करीम को बेहतरीन अंदाज शानदार लहजों में पढ़ने के लिए क्या तलकीन फरमाई, कितने इरशादात हैं, उम्मत को कितनी मेहनत से इस राह पर डाला है, आप हजरत उलमाए किराम से सुनिए और आप हसनुस सौत कुर्रा से कितनी मोहब्बत फरमाते, आपके यहां उसकी कितनी कदर थी। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब अपने एक शागिर्द हजरत अलकमा को सुना, हजरत अलकमा बड़ी खूबसूरत आवाज रखते थे, तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अलकमा, काश कि तुमको हुजूर सुन लेते, अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको सुन लेते तो वो खुश हो जाते। बहुत मुबारक है ये तबका जो हमें अपनी खूबसूरत आवाजों में कुरान करीम को इतने अंदाज में, इतने अच्छे अंदाज में सुनाए जा रहे थे, तबीयत चाह रही थी कि ये पढ़ते रहें और हम सुनते रहें। मेरे भाइयों, हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने फतहुल बारी में कुर्रा को चार किस्मों में तकसीम फरमाया है, चार किस्म के कुर्रा हुआ करते हैं। एक कारी तो वो होता है जिसकी आवाज भी इतनी उम्दा नहीं है और जिसके पास लहजों की और नगमों के उसूल, लहजों को बनाने के जो जवाबित हैं, जो कवानीन हैं, उससे कोई वाकिफियत नहीं, मारिफत नहीं, तो न तो आवाज इतनी उम्दा और न लहजे इतने जाजिब। नंबर दो, एक वो कारी होता है जिसके पास आवाज तो इतनी उम्दा नहीं है लेकिन लहजे शानदार है उसके पास। तीसरा नंबर, एक वो कारी है जो बहुत खूबसूरत आवाज रखता है लेकिन लहजों की मारिफत नहीं है। चौथा नंबर, एक वो कारी
जो बेहतरीन शानदार तड़पा देने वाली आवाज भी रखता है और लहजों की भी जबरदस्त सूझबूझ रखता है। हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने फतहुल बारी में सबसे आला दर्जा, सबसे मुकद्दम जिसको बयान फरमाया है, वो कारी होता है जिसके पास गला भी कुदरत का इनायत करदा मौहूब अंदाज का हो और फिर लहजे भी उसके पास ऐसे जाजिब हों। ऐसी खूबसूरत आवाज माशाल्लाह, हम ऐसे ही कुर्रा को यहां सुन रहे थे, बहुत मुबारक हो। मेरे भाइयों, ये वो नेमत है, पूछिए उन लोगों से जो इस ऐसे नेमत के लिए तरसा करते हैं। हकीकत वाकया यह है कि हम आपके यहां सिर्फ और सिर्फ इस उम्मीद के साथ हाजिर हुए हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह यहां की जमीन जरखेज है, यहां की जमीन जरखेज है, लेकिन उसके साथ एक जुमला थोड़ा सा आप हजम कर सकते हो तो सुना दें, मोहब्बत के साथ, दर्द के साथ, कि थोड़ा लाओबालीपन है, अपनी कीमत शायद कम समझते हैं यहां के लोग। हम यहां इस उम्मीद के साथ आए हैं कि यहां के लोगों को यह एहसास दिलाएं कि मेरे भाइयों और बिलखसूस यहां के औलिया को, कि वो ये समझें कि कुदरत ने आपके मादिन में ऐसे बेहतरीन पत्थर रखे हैं जो अगर थोड़े से अच्छे से तराश लिए जाए तो बेहतरीन हीरों की कीमत पा सकते हैं। बहुत उम्दा हीरे, बहुत उम्दा हीरे। लेकिन आप इन भाइयों से पूछिए जिनको अभी खूब कान लगा रखा आप सुन रहे थे और जिनको सुनते सुनते आपको सैरी नहीं हो रही थी, आप पूछिए उन भाइयों से कि आखिर इस दर्जे को हासिल करने के लिए कितनी तलखियां उनको झेलनी पड़ी, कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं, कितना वक्त इंतजार करना पड़ता है, कितने सब्र आजमा मौके से गुजरना पड़ता है मेरे भाइयों। लेकिन क्या दुनिया में ऐसा कहीं होता है कि कुछ खोए बगैर कुछ पा लिया जाए? ऐसा कभी दुनिया में होता नहीं। उसूल ये है कि कुछ पाने के लिए कुछ खोया जाता है, कुछ पाने के लिए कुछ खोया जाता है। हम चाहते हैं कि इस बेहतरीन और नेक जज्बात के हामिल लोगों में से हमारे ऐसे बच्चे तैयार हों। आपकी आवाज खूबसूरत है माशाल्लाह, आप मजबूत लोग हैं, लेकिन कुछ परेशानियां हैं शायद आपके साथ, इसके लिए हमें इज्तिमाई दुआ भी करनी है कि वो परेशानियां आपकी दूर हो जाए भाई। हाँ, बड़ी उम्मीदों के साथ आपके यहाँ हम हाजिर हुए हैं। देखिए, वाह वाह, और कोई अच्छे अच्छे खानों के लिए अल्हम्दुलिल्लाह कोई हाजिरी, कभी भूले से भी तबीयत में ये बातें नहीं आती। बड़ी उम्मीदों के साथ और बहुत दर्द के साथ आपके यहाँ पहुंचे हैं कि मेरे भाइयों और मेरे बुजुर्गों, अल्लाह के कलाम के साथ अपने रिश्ते को मजबूत से मजबूत तर करने की कोशिश करो। यही वो राह है जो इंसान को कामयाबी तक पहुंचाया करती है। देखिए, बेहतरीन कुरान, खूबसूरत आवाज, जैसा अभी असर साहब कह रहे थे कि खूबसूरत चेहरा, मॉडल भी अच्छा हो, रंग भी अच्छा हो, दोनों चीजें जिसमें हो, आवाज भी अच्छी, लहजा भी अच्छा, मॉडल भी अच्छा, कलर भी अच्छा, दोनों को साथ लेकर चले तो खूबसूरत चेहरा जो है वो नफ्स की गिजा है, उससे नफ्स खुश होता है, और खूबसूरत आवाज, जाजिब लहजे, ये रूह की गिजा हुआ करते हैं, रूह खुश होती है उससे, ये रूह की खुराक है मेरे भाइयों। अल्लाह का कलाम इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाह अलैह से मुतालिक लिखा है कि इतने बड़े फकीह साहिब मसलक, कुदरत ने जहां और बहुत सी नेमतें उनके हिस्से में फरमा रखी थी, क्या कुबूलियत, दुनिया का कितना बड़ा तबका आपकी तकलीद करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह जा रहा है। वहां अल्लाह ताला ने बेहतरीन शानदार खूबसूरत जाजिब आवाज से भी आपको नवाजा था। लिखा है कि उनके रुफका, उनके मुआसरीन, उनके दोस्त अहबाब, उनके मुतालिकीन कभी इज्तिमाई तौर पर उनकी खिदमत में हाजिर होकर दरख्वास्त करते थे कि बहुत दिनों से अल्लाह की याद में कोई आंसू नहीं बहा है, हम अल्लाह की याद में आंसू बहाने के शौक में आपके यहां हाजिर हुए हैं। चुनांचे
امام شافعی رحمت اللہ علیہ رات کے خاموش ماحول میں اللہ کے کلام کو ایسے انداز میں تلاوت فرماتے، لوگ تاب نہیں لا سکتے تھے، لوگوں کی چیخیں نکل جایا کرتی تھی، لیکن جب چیخوں کی آواز اتنی زور ہو جاتی تھی کہ امام کو یہ خطرہ محسوس ہوتا تھا کہ کہیں کوئی جان سے ہاتھ نہ دھو بیٹھے، تب جا کے امام اپنی قرات ختم فرمایا کرتے تھے۔ میرے بھائیو، خوبصورت قرآن، بہترین آواز، آپ دیکھیے، دلوں کی دنیا بدل جاتی ہے۔ برسوں کا گنہگار لمحوں میں اس کی کایا پلٹ ہو جاتی ہے، لمحوں میں کایا پلٹ ہو جاتی ہے۔ ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ بصرہ کا ایک جوان کشتی میں سفر کر رہا تھا، وہ اپنے ساتھ ایک مغنیا کو لے کر جا رہا، اس کی مغنیا اس کے ساتھ تھی، گانے والی عورت ہو، پھر آواز اس کی اتنی شاندار ہو، پھر اشعار ایسے ہوں، گانے ہوں، کیا پوچھئے۔ سفر ہو رہا تھا، سفر شروع ہوا، شراب کا ایک مٹکا پڑا ہوا ہے، جام ساتھ ہے، مغنیا ساتھ ہے، کشتی کا سفر شروع ہو رہا ہوا۔ کچھ آگے بڑھے، بصرہ کے اس مالدار جوان نے اپنی مغنیا سے کہا کہ اچھا آپ کچھ گانا شروع کرو، ٹائم پاس کرنا ہے۔ چنانچہ مغنیا نے بہترین گانا شروع کیا، اس کے ہاتھ میں شراب کا جام ہے، وہ پیے جا رہا ہے اور مستی میں اضافہ ہو رہا ہے، لیکن وہ جوان یہ دیکھ رہا تھا کہ میری مغنیا اتنی عمدہ آواز کے حامل ہے، اور اتنے کیا مضمون لے کر، وہ جوانوں کا مضمون، کیا مضمون لے کر وہ چل رہی ہے، اور سامنے ایک شخص بیٹھا ہوا ہے جو بالکل بدھو ہے، بے حس ہے، اس کی طبیعت پہ کوئی اثر ہی نہیں، کہا یہ ایسا ہی ہے۔ جب بہت صبر کیا اور صبر کا پیمانہ اس کا جب بھر گیا کہ یہ تو میری مغنیا کی توہین ہے، تو اس نے للکار کے اس جوان سے مخاطب ہو کر کہا کہ کیا تم اس سے اچھا گانا گا سکتے ہو، تمہارے پاس ہے ایسی آواز؟ اس نے کہا کہ اس سے عمدہ گانا، اس سے شاندار آواز میں گا سکتا ہوں۔ کہا اچھا، چلیے گائیے۔ قسمت تھی، ہم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ کرم فرماتے ہیں، برسوں کا شرابی کبابی، لیکن دیکھیے اس کی قسمت بدلنے کو ہے۔ تو سامنے ایک ایسا جوان بیٹھا تھا جس کو وہ للکار لیا، چیلنج کیا اس نے۔ اس جوان نے کہا، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، رخ زری نے من من گر کہ پایا آہنی دارم، تچے دانی کہ در باطن چشاہ ہم نشی دارم۔ بعض ایسے بڑے برتن ہوا کرتے کہ سمجھے کیا۔ چنانچہ اس نے کہا کہ اچھا دیکھیے، سنیے۔ اس نے قرآن کریم سے قل متاع الدنیا قلیل والآخرۃ خیر لمن اتقى کہا، تم مالداری پہ اتراتے ہو، مال کی وجہ سے اتنا فخر کرتے ہو، تم نے مال کو سمجھا کیا ہے، اس کی حیثیت کیا ہے؟ قل متاع الدنیا قلیل، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، والآخرۃ خیر لمن اتقى ولا تظلمون فتیلا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یاد رکھو کہ یہ کب تک ہے، اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ۔ وہ قاری ان آیات کو اتنے شاندار اور جاذب انداز میں تلاوت کر رہا تھا، وہ مالدار جو شراب کا جام لیا اپنی مغنیا کو اب تک سنتا رہا، اس کے ہاتھ میں لرزہ آ گیا اور شراب کا جام اس کے ہاتھ سے گر گیا، اسے رہا نہیں گیا۔ تو اس نے پھر اس سے کہا کہ اچھا کچھ اور سنائیے۔ تو پھر قاری نے قرآن کریم سے موقع کی مناسبت سے فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر انا اعتدنا، خیر لکھا ہے کہ جیسے ہی ان آیات کو سنا، وہ جو جوان تھا جو اب تک شراب کی مستی میں جا رہا تھا، اس پر غشی تاری ہو گئی، بے ہوش ہو گیا،
बेहोश होके गिर पड़ा और जैसे ही गिरा लोग उसकी तरफ लपके तो देखा कि उसकी रूह परवास कर गई थी। खूबसूरत आवाज, क्या पूछिए। और फिर खूबसूरत आवाज को अगर अल्लाह के कलाम में सर्व किया जाए तब तो फिर आवाज की खूबसूरती को कितने चांद, चार चांद नहीं कितने चांद लग जाते हैं, फिर क्या पूछिए, चार चांद क्या चीज। मेरे भाइयों, अल्लाह ताला हमें और आपको कुरान करीम से सही माने में वाबस्तगी, मोहब्बत, इश्क अता फरमाए। हम और आप अल्लाह के कलाम को तिलावत करने का पहले निज़ाम बनाए, पाबंदी से इसका है, पाबंदी होनी चाहिए कि रोज़ाना कुछ न कुछ हिस्सा कुरान करीम का हम तिलावत करें। मस्जिद में जल्दी पहुंच जाए, पाँच मिनट आदमी जल्दी पहुंच जाता है, दो चार रुकू की तिलावत हो जाती है, अरबाब मानी के साथ बैठकर अल्लाह ताला के अहकाम को समझने की, कुरान करीम की हिदायत को पाने की कोशिश करनी चाहिए। अल्फाज, मानी, कुरान हमसे क्या चाहता है, अल्लाह ताला किससे राजी होते हैं, किन चीज़ों से नाराज़ होते हैं। देखिए, कुरान करीम की अजमतों का मुक्तज़ा यही है, अल्हम्दुलिल्लाह अजमत का हम में जज्बा है। हम कुरान करीम को कितनी अजमत के साथ उठाते हैं, चूमते हैं, बोसा देते हैं और उसको कैसा लिफाफ में रखते हैं। लेकिन भाइयों, सिर्फ इतनी अजमत पे इक्तफा नहीं होना चाहिए। ये अजमत है, बेशक अजमत है, लेकिन इतनी अजमत पे इक्तफा नहीं होना चाहिए, कुछ कदम हमें और आगे बढ़ना चाहिए। जब लोग अल्लाह के कलाम से अपने रिश्ते को मजबूत कर लिया करते हैं, आखिरी एक बात सुना कि अपनी गुफ्तगू खत्म करूंगा, कि आपने नवल किशोर का नाम सुना होगा, मुंशी नवल किशोर। इनका एक बहुत बड़ा प्रेस था, जब ये मुल्क अभी तकसीम नहीं हुआ था तो उनका प्रेस जो है वो लाहौर में था और उनके प्रेस में कुरान करीम छपता था। गैर मुस्लिम, नवल किशोर, लेकिन उनके प्रेस में कुरान करीम छपता था। लेकिन नवल किशोर को कुरान करीम की अजमतों का ऐसा एहसास था कि उसने पंजाब से बेहतरीन साफ सुथरे हुफाज को, 12 हुफाज को अपने प्रेस में जॉब के लिए बुलाया, वो नेक दिल हुफाज, और यहाँ उनको पाबंद किया था कि कोई भी कभी भी बेवजू यहाँ नहीं आ सकता। और फिर मजीद ये था कि नवल किशोर बावजूद उसके कि मुस्लिम नहीं थे वो कुरान, लेकिन कुरान की अजमत देखिए कि उनके यहाँ ये कानून था कि प्रेस में कुरान करीम की जहाँ जिलसाजी होती थी, जिल बनती थी, बाइडिंग होती थी, तो उस पूरे कमरे में कभी कोई जूता पहन के दाखिल नहीं हो सकता था। कभी नवल किशोर खुद इतने बड़े प्रेस के मालिक थे लेकिन वो खुद भी कभी जूता पहन के उसमें दाखिल नहीं हुए। और उनके यहाँ ये निज़ाम था कि पूरे प्रेस में चक्कर लगाने के लिए दो अफराद को उन्होंने तय किया था कि वो पूरे प्रेस में चक्कर लगाएंगे, कुरान करीम का छोटा सा वरक भी अगर वहीं कहीं गिरा हुआ है तो उसको उठाया जाए, उसको जमा किया जाए, बोरियों में बंद किया जाए और उसको दफना दिया जाए। मुल्क तकसीम हुआ, वो लाहौर से दिल्ली आ गए, दिल्ली में उन्होंने अपना ये प्रेस कायम किया, वो बुढ़ापे में हो गए, उन्होंने अपने बच्चे के हवाले प्रेस कर दिया। एक मौका आता है जब वो इस दुनिया से चल बसे, जब वो चल बसे तो उनको जलाने के लिए चीता तैयार की गई और चीता तैयार करके सारे लोग जमा हुए, उस पर घी डाला गया और जलाने की खूब कोशिश की लेकिन चीता जल नहीं रही, नहीं जल रही। थोड़ी देर हुई नहीं कि दिल्ली में ये खबरें बिल्कुल दिल्ली में आम हो गई तो लोग दौड़े भागे इसको देखने के लिए आए कि आखिर चीता जल क्यों नहीं रही है। ये खबर दिल्ली की जामा मस्जिद के इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, अभी जो इमाम हैं उनके वालिद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, वो भी नवल किशोर के दोस्तों में थे, उनको पता चला, वो दौरे भागे आए, फिर क्या है लिखा का और घी डाला जाए, लोगों ने घी डाला, फिर जलाने की कोशिश की लेकिन जल नहीं रहा है। इमाम बुखारी ने फरमाया कि भाई इनकी चीता कभी नहीं जल सकते, तुम पूरे हिंदुस्तान का घी जमा करके उसमें डाल के चीता जलाने की कोशिश करो, आग नहीं लग सकती, इसलिए कि अल्लाह के इस बंदे ने कुरान करीम के साथ ये अजमतों का मामला किया। मेरे भाइयों, कौन किसके साथ ही मामला हो रहा, और तारीख गवाह है और ये तारीख बन गई है कि ये पहला शख्स है कि जो जिंदगी बेईमानी में गुजार रहा है,
लेकिन किसी हिंदू की तदफीन हुई हो। ये हिंदुस्तान की तारीख का पहला वाकया है कि उनकी चीता जली नहीं, चुनांचे बिलाखिर उनको दफनाया गया। क्या अल्लाह ताला कैसा मामला फरमाते। खैर, अल्लाह हमें और आप सभी को कुरान करीम से सही माने में मोहब्बत और इश्क नसीब फरमाए, इसकी जो सही अजमतें हैं वो अल्लाह ताला हमारे कुलूब में पैदा फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।